Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, I am Ahmed Mumtaz Mustahsin, your teacher for CSE 322 Operating Systems Concepts. Dear students, we are studying memory management. In the memory management, we have studied the virtual memory system, and in virtual memory system, we talked about the demand page memory management or the page memory management. What we do basically, we split up the program, the address space into a virtual address space, and then break this virtual address space into small chunks. Each chunk is called page. The corresponding position on the main memory of the computer is called the page frame. When a program is executed, the pages are loaded into the page frames, and they are brought into the memory depending upon the situations and depending upon the allocation of pages. Whenever a required page is referred by the program or by the algorithm or the instructions of the program, so any instruction which is once referred and that instruction corresponds to a page which is not present into the memory of the computer, a page fault occurs. And you know that the page fault means it's a trap to the operating system, and then the operating system is required to take the decision to bring the page from the disk into a page frame. At this stage, the operating system is required to vacate any page which is already present into the page frame, that is in the memory of the computer, and for that purpose the operating system has to take certain decision according to the algorithms. These algorithms are called page replacement algorithm. In the last lecture, we talked about an algorithm which was called least recently used, and then we talked about the implementation of least recently used algorithm using some hardware. Today we will continue with that, but this time we will see that the least recently used implementation in software, and there is a slight change in the concept, means then we will not call it as a least recently used, but similar to that we call it as not frequently used. When we talk about the least recently used, dear students, we are talking about two concepts. Number one, least, and number two, recently. Least means minimum, according to the number of pages that are in the competition, out of which one page has to be evicted, one page has to be taken out of the memory into the disk, the page which is least used. So, ek baat ho gayi, least ki. Second, recently. Suppose a page is referred in clock tick, let's say 500 millisecond time, and it is referred five times. The counter shows that it is referred five times, and now there is another page that is also only referred five times, but that is referred at 750 millisecond times, and suppose this time is 800 millisecond time, this the current time basically. So now, since both the pages have the least counter, for example 5, but at this time the recently means the page which is referred at 750 millisecond time is the recently referred. So there is a probability that this page will be referred again. So in this algorithm we take two consideration, number one least, number two recently. So if we say that the time is moving from right to left, so the page which are on the left side are the page which are referred recently. It is ko zehen mein rakhiyega. So the hardware implementation realized if it is affordable. Maine aapko bataya tha na ki hardware implementation of LRU is expensive, but if you can afford it, yes, you can implement that. The not frequently used is once again a counter, but this time this is a software counter, and you use this software counter for the implementation of the algorithm. So what will happen? We make use of the software counters, initializing it to zero, and this counter is one for each page. On each clock interrupt, operating system scans all the pages in memory and add the R bit,
which could be either 0 or which could be 1, depending upon if the page is referred, its R value is equal to 1. If the page is not referred, its R value is equal to 0. This R bit is added so that we could just find out how many times the page has been referred. Okay, so obviously a clock tick ke andar ek hi R bit hai. Suppose this particular clock tick mein agar page jo hai might have been referred 7 times or 8 times, yet you will only add 1 kyunki R bit to ek hi hai. Second, student, what is a clock tick? Before I just explain this concept further, a clock tick ka concept kya hai? Clock tick is basically a time interval. This time interval could be 200 millisecond, could be a 500 millisecond, could be 100 millisecond. And this is a timer set by the scheduler, set by the operating system. Or after that, it receives an interrupt, ke bhai 200 millisecond time has been expired. During this time, the execution continues. And whenever a page is referred, its R bit set to 1. Up after 200 milliseconds, once the interrupt occurs, the control is with the operating system. Then the operating system scans ki kaun-kaun si R bit jo hai, has been referred and it is added into the counter, jo maine bhi aapko bataya, ek software counter hai. Then, if a page fault occurs, then the lowest counter page is evicted. जब पेज फॉल्ट होता है, now you have to take the decision कि किस पेज को निकाला जाए. Now the operating system is required to scan all the counters of all the pages. Okay, there is one counter per page. So if there are, let's say, 20 pages for that particular process, then the operating system will scan all those 20 counter of all those 20 pages and find out the counter which is having the least value is evicted, that is taken out of the memory. Aur ye baat bhi maine aapko batai hai ki if the page is dirty, dirty means if the page is modified. अगर वो पेज मॉडिफाइड है तो हम उसकी भी टर्म यूज करते हैं द पेज इज डर्टी. ऐसी सूरत में हमें क्या करना होता है, वी हैव टू सेव द पेज बैक ऑन टू द डेस्क. सो इफ द पेज इज ऑल्सो डर्टी एंड वी हैव टू इविक दैट पेज, देन वी विल सेव दैट पेज ऑन टू द डेस्क. और इस दौरान पे क्या होगा, इंटरप्ट अकर होगा और ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो टाइम किसी और प्रोसेस को दे सकता है. बट इफ द पेज इज नॉट डर्टी, देन इट इज नॉट रिटर्न बैक ऑन टू द हार्ड डेस्क, रादर द रिक्वायर्ड पेज इज ब्रॉट इन टू द मेमरी ऑफ द कंप्यूटर. सो वंस द पेज इज इन द मेमरी ऑफ द कंप्यूटर, देन वी कैन जस्ट कंटिन्यू. The problem in this algorithm is that this algorithm never forgets anything. For example, the counting of the compiler pass 1 is also valid for pass number 2. अब अगर थोड़ा सा इस पे कॉन्सेंट्रेट करें, जरा देखें ये है क्या, ये एक काउंटर है और ये काउंटर सिर्फ काउंटिंग कर रहा है ब्लाइंडली, इसमें कोई रीसेंट वाला चक्कर नहीं है, ठीक है ना. ये सिर्फ ये चेक कर रहा है कि नॉट फ्रीक्वेंटली यूज्ड, सो मींस इट इज जस्ट काउंटिंग हाउ मेनी आर बिट्स आर 1, किसी भी स्टेज के ऊपर हाउ मेनी आर बिट्स आर 1. नाउ सपोज इन ए कंपाइलर, व्हेन वी कंपाइल अ प्रोग्राम, द कंपाइलर गोज पास 1, देन कंपाइलर गोज टू पास 2. When pass 1 occurs, compiler refers to certain number of pages. When the compiler refers to certain number of pages, so jo page jitni dafa refer hoga ya uski R bit 1 hogi, wo counter ke andar save hota chala jayega. Pass 1 jo hai wo complete ho jayega. Now in pass number 2, the pass number 2 mein there are some other pages which has to be compiled, or compiler ne un pages ko refer karna hai. और देर इज अ पेज फॉल्ट अकर्स, और फिर ऐसी सूरत में जो पास 2 के पेजेस हैं वो तो अभी रिसेंटली कंपाइलर ने देखने शुरू किए हैं, तो उनकी जो काउंटर वैल्यू होगी डेट विल बी लेस एज कंपेयर टू द काउंटर वैल्यू ऑफ द पेजेस डेट वर कंसिडर्ड इन या डेट वर स्कैन इन पास नंबर 1. ऐसी सूरत में द ऑपरेटिंग सिस्टम विल टेक द डिसीजन, क्योंकि डिसीजन क्या है, एल्गोरिदम सेज दैट द काउंटर हैविंग द स्मॉलेस्ट वैल्यू विल बी इविक्टेड. अब इसमें सबसे बड़ा डेंजर क्या है, सपोज एक पेज की काउंटर वैल्यू लेट्स अज्यूम 1 है या 2 है, इट्स मीन, और सपोज ये पेज हैज जस्ट रिसेंटली बीन रेफर्ड, अभी उसमें एंटर ही हुआ है कंपाइलर जो है और चंद इंस्ट्रक्शंस जो है उसने उसकी एग्जीक्यूट की है और उसकी आर बिट को उसने 1 किया है. अब व्हेन पेज फॉल्ट अकर, साथ ही आपने कहा कि डेटा के भी एक और पेज चाहिए, अब ऐसी सूरत में द लीस्ट वैल्यू माइट बी द सेम पेज,
तो ये तो डिसीजन गलत हो जाएगा, आप इस पेज को इविक्ट करेंगे, आप इसको पेज को स्वैप आउट करेंगे और फिर ये पेज दोबारा रेफर हो जाएगा. व्हाई? बिकॉज आपका प्रोग्राम काउंटर इज ऑन दैट पर्टिकुलर पेज. सो दिस इज अ रियल ड्रॉबैक. इस ड्रॉबैक को एक लिमिटेड हद तक वी कैन जस्ट रेक्टिफाई, वी कैन जस्ट सॉल्व. सो द सोल्यूशन इज कार्ड एजिंग. एजिंग क्या है? एजिंग है कि द टाइम टाइम पीरियड, द टाइम पीरियड व्हेन अ पर्टिकुलर पेज इज बीइंग रेफर्ड, और रिसेंटली बॉर्न पेज वर्सेस अ पेज दैट हैज अ लॉन्ग लाइफ. ऐसी सूरत में व्हाट वी डिसाइड के द रिसेंटली बॉर्न पेज मींस हैज द प्रिसिडेंस, हैज एन एडवांटेज ओवर अ वेरी लॉन्ग पेज. अगर वही मैंने बात आपको बताई कि अगर आप अज्यूम करें कि अगर आपका टाइम राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहा है और अगर राइट साइड के ऊपर जो एक काउंटर है, एक पेज का जो काउंटर है, अगर उसकी वैल्यू 1 है और एक एक्सट्रीम लेफ्ट की वैल्यू 1 है और टाइम जो है वो लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है, तो लेफ्ट वाला जो है शुड हैव द प्रेसिडेंस. ये भी थोड़ी देर में आपको फर्दर एक्सप्लेन करूंगा. सो द काउंटर्स आर शिफ्ट राइट 1 बिट बिफोर आर बिट इज एडेड. अब हम उसी काउंटर की बात कर रहे हैं सॉफ्टवेयर काउंटर में. पहले हमने क्या किया था? पहले हमने ये किया था कि ऑन एवरी क्लॉक इंटरप्ट जो आर बिट की वैल्यू थी, अगर वो 0 थी या 1 थी, उसको हमने काउंटर में ऐड किया था. आपको पता है कि जो बिट ऐड होती है इट इज एडेड ऑन द लीस्ट सिग्निफिकेंट साइड, ठीक है ना, जो लीस्ट साइड के ऊपर. जाहिर है कि 1 ऐड करना है तो लीस्ट साइड पे ऐड करेंगे ना. तो लेकिन इसमें हमने एल्गोरिदम को चेंज किया. हमने एल्गोरिदम को ये किया कि द काउंटर्स आर शिफ्टेड 1 बिट राइट. हमने शिफ्ट राइट किया काउंटर की वैल्यू को और आर बिट को ऐड किया. अब ये आर बिट जो ऐड की है इट इज एडेड ऑन द लेफ्ट मोस्ट बिट इंस्टेड ऑफ राइट मोस्ट बिट. बात समझ में आई? कि सपोज अब हमारे पास 8 बिट का काउंटर है और हमने क्या किया कि उसको शिफ्ट राइट कर दिया. शिफ्ट राइट करने का मतलब ये हुआ कि जो आखिरी 8वीं बिट थी वो ड्रॉप हो गई. राइट, लोएस्ट बिट ड्रॉप होती है ना, तो आखिरी बिट तो लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट ड्रॉप हो गई, मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट ऑटोमेटिकली 0 हो जाएगी शिफ्ट राइट करने से. देन वी विल ऐड अ रेफरेंस बिट टू द मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट व्हिच इज द लेफ्ट मोस्ट बिट. अगर वो पेज रेफर हुआ है तो वो बिट की वैल्यू जो होगी 1 होगी, और अगर आपकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट की वैल्यू 1 हो तो वो जो होता है हाईएस्ट नंबर होता है, यानी कि उसकी वेटेज जो है ऑटोमेटिकली सबसे ज्यादा हो जाएगी. बात समझ में आई? अगर हम 10th बिट की बात करते हैं तो 2 रेस टू द पावर 10 इज इक्वल टू 1024, और अगर हम 9th बिट की बात करें तो उसकी वैल्यू क्या होगी? 2 रेस टू द पावर 9 विच इज इक्वल टू 512, और अगर हम 4th बिट की बात करें 2 रेस टू द पावर इज इक्वल टू 4 इज इक्वल टू 16. तो आप देखें 16, 32, 64, 128, 256 और फिर 1024. तो एक्सट्रीम लेफ्ट के ऊपर जब आप 1 ऐड करेंगे तो इसका मतलब है रिसेंट भी आपने ऐड किया है, इसको फौकियत मिलेगी. इसको एक एग्जांपल से देखते हैं इसी वाले प्रोग्राम को. दिस इज एन एग्जांपल, लेट मी एक्सप्लेन इट टू यू. ये देखिए, सपोज देर आर 6 पेजेस फ्रॉम पेज नंबर 0 टू पेज नंबर 5, ये आपके 6 पेजेस हैं. इन 6 पेजेस के लिए वी हैव गॉट दिस 1 2 3 4 5 6 7 8 बिट काउंटर. अब ये 1 बिट सॉफ्टवेयर काउंटर है जो कि आपको 8 बिट को डिपिक्ट कर रहा है. एंड दिस इज अ क्लॉक टिक. द क्लॉक टिक नंबर 0, क्लॉक टिक नंबर 1, क्लॉक टिक नंबर 2, क्लॉक टिक नंबर 3 एंड क्लॉक टिक नंबर 4. हम 5 क्लॉक टिक्स की बात कर रहे हैं. देर आर 5 क्लॉक टिक्स एंड वी विल अप्लाई दिस क्लॉक टिक्स ऑन टू दिस 6 पेजेस अकॉर्डिंग टू द एल्गोरिदम. अच्छा, जब क्लॉक इंटरप्ट हुआ एट द टाइम ऑफ द क्लॉक टिक, तो पेज नंबर कौन सा? पेज 0 वॉज, आर्बिट ऑफ पेज 0 इज 1, आर्बिट ऑफ पेज 0 1 इज 0, आर्बिट ऑफ पेज नंबर 2 इज 1, 3 की 0, 4 की 1 और 5 की 1. एल्गो क्या कहता है? शिफ्ट राइट. हमने इसको शिफ्ट राइट कर दिया. ठीक, जब हमने इसको शिफ्ट राइट किया, पहले स्टार्ट में सारी 0 है, काउंटर हमने कहा था 0 से स्टार्ट होगा, सारी वैल्यू 0 होगी और ये 1 जो है ये लेफ्ट मोस्ट पे ऐड हो जाएगा. ठीक, पेज 1 के लिए हमने क्या किया? शिफ्ट राइट किया और ये 0 जो है ये इस जगह पे आ गया. इधर हमने शिफ्ट राइट किया पेज 2 को,
पेज टू के काउंटर को, और ये वन जो है जनाब यहां पर आ गया। फिर इसको शिफ्ट राइट किया, ये काउंटर जीरो है तो ये काउंटर जीरो ही रहा। इसको हमने शिफ्ट राइट किया, दिस काउंटर वैल्यू इज इक्वल टू वन, ये वन इधर आ गया, और सिमिलरली ये सॉरी ये काउंटर जो है ये इधर आ गया, और ये वाला जो है इसको यहां से हम ले जाते हैं भाई यहां पे, ठीक हो गया। सो व्हाट वी डू के वी शिफ्ट राइट वन बिट, और जो रेफरेंस बिट है उसको लेफ्ट मोस्ट, दिस इज द लेफ्ट मोस्ट ऑफ द काउंटर, दिस इज द लेफ्ट मोस्ट ऑफ द काउंटर एंड दिस वन इज द राइट मोस्ट ऑफ द काउंटर। फिर यही वाला अगर आप इसको रिपीट करें, देखें इसको आर बिट को अगर आप इसको इस पे अप्लाई करें, ये वन जो है ये इधर आ जाएगा, ये वाला वन जो है इधर आ जाएगा, और वो जो प्रीवियस वन था ये वाला वन था ये नेक्स्ट पोजिशन पे चला गया, शिफ्ट राइट कर रहे हैं ना। ओके और ये जो है वन जो है जनाब ये इधर आ जाएगा, और दिस जीरो शिफ्ट राइट करने के बाद जीरो इधर आ गया, ठीक। तो इस तरीके से आप इसको इसको वर्कआउट करके देख सकते हैं कि हाउ इट वर्क्स, इसको वर्कआउट करके देखें, इसको वर्कआउट करके देखें। नाउ बेसिकली व्हाट वी हैव डन, वी हैव मेंटेन अ रिकॉर्ड ऑफ द काउंटर फॉर 8 बिट्स ओनली। हम जो काउंटर की हमारी जिंदगी है वो 8 क्लॉक टिक्स तक महदूद है, क्यों, क्योंकि देर आर ओनली 8 बिट्स और हम शिफ्ट राइट करते जा रहे हैं और ऐड करते जा रहे हैं। सपोज इस पर्टिकुलर स्टेज पे देर इज अ पेज फॉल्ट, अब एल्गो क्या कहता है, द काउंटर विच हैज द लीस्ट वैल्यू शुड बी एविक्टेड। तो भाई इसमें लीस्ट वैल्यू जो है वो किसकी है, लीस्ट वैल्यू ये भी नहीं है लीस्ट, दिस इज नॉट द लीस्ट, और ये यस दिस कुड बी यस, इसका कंपटीशन है इसके साथ, एंड इस ऑल्सो गॉट वन मोर, तो दिस इज 8, इसकी वैल्यू है 8, 16 नहीं है 32, इसकी वैल्यू हो गई 40, और इसकी वैल्यू है 0 टू रेस्ट पावर 7 इज 128, और 0 1 2 3 4 16, दिस इज 144। सो इसकी जो काउंटर वैल्यू है 144, और इसका कंपटीशन है जनाब इसके साथ जिसकी सिंपली वैल्यू है हमने कैलकुलेट किया 40। तो कौन सा पेज एविक्ट होगा, ऑब्वियसली पेज, ये जो पेज है पेज नंबर 5 जो है दैट पेज विल बी अफेक्टेड, इस पेज को ऑपरेटिंग सिस्टम डिसीजन लेगा। आई होप कि ये आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम अगर इसके आगे इसके ऊपर बात करें फर्दर, तो दिस इज एन एजिंग एल्गोरिदम, लेकिन मैंने आपको एक बात बताई, द एज इज ओनली रिस्ट्रिक्टेड टू 8 बिट ओनली, सो इट्स कीप अ स्ट्रिंग ऑफ वैल्यूज ऑफ आर बिट्स फॉर ईच क्लॉक टिक अप टू सम लिमिट, और व्हाट इज दैट लिमिट इन दिस पर्टिकुलर एग्जांपल, 8 बिट्स। सो आफ्टर अ टिक शिफ्ट राइट, द बिट्स आर शिफ्ट राइट एंड एडेड अ न्यू आर वैल्यू ऑन टू द लेफ्ट मोस्ट वैल्यू एट द लेफ्ट, मैंने आपको भी दिखाया कैसे होता है। ऑन पेज फॉल्ट यू अवेक द काउंटर हैविंग द लोएस्ट वैल्यू, द साइज ऑफ द काउंटर डिटरमिन्स द हिस्ट्री। अब हाउ दिस पर्टिकुलर एल्गोरिदम, वो जो लीस्ट रिसेंटली यूज को हमने नॉट फ्रीक्वेंटली यूज में कन्वर्ट कर दिया था, और इसमें थोड़ा सा एज फैक्टर, रिसेंटली को भी हमने रिसेंटली को भी इन टर्म्स ऑफ 8 क्लॉक टिक तक अकोमोडेट किया इस पर्टिकुलर एल्गोरिदम में, लेकिन इसमें दो प्रॉब्लम्स हैं। पहली प्रॉब्लम जो है वो क्या है, पहली प्रॉब्लम जो है वो यहां पे है, नो इन्फॉर्मेशन ऑफ द इवेंट्स बिटवीन द टाइम इंटरवल। मैंने आपको बताया कि द क्लॉक टिक माइट बी ऑफ 200 मिलीसेकंड्स। अब ये 200 मिलीसेकंड में हो सकता है कि एक पेज जो है वो 40 टाइम्स रेफर हुआ हो और एक पेज जो है वो 4 टाइम रेफर हुआ हो, बट दोनों की आर्बिट जो होगी वो वन होगी, एंड यू माइट टेक अ रॉन्ग डिसीजन। जो 40 टाइम रेफर हुआ हुआ है, आप यू माइट टेक अ डिसीजन और उसको आप आउट कर दें, क्योंकि उसको भी वेटेज तो वन आर्बिट में भी है, और जो पेज ओनली 4 टाइम्स रेफर हुआ है उसको भी आर्बिट वन में भी है। और सेकंड, ये जो क्लॉक टिक की ड्यूरेशन का टाइम है, हो सकता है इस 200 मिलीसेकंड में एक पेज जो है वो स्टार्टिंग 1, 2, 3, 4, 5, 5th मिलीसेकंड में रेफर हुआ है, और एक पेज जनाब आपका रेफर हुआ है 196, 197, 198 और 199 मिलीसेकंड वाले टाइम पीरियड के अंदर, दोनों बराबर हैं, सो दैट विल नॉट गिव यू द स्पिरिट ऑफ द एल्गोरिदम, नॉट फ्रीक्वेंट टू अकाउंट, आप इन दोनों में डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते।
Second, no information beyond 8 clock ticks. क्यों? क्योंकि बिकॉज देर आर ओनली 8 बिट्स जो कि आप रिकॉर्ड में रख रहे हैं. नाउ सपोज देर इज ए कंपटीशन, दो रजिस्टर्स हैं, दोनों की वैल्यू जीरो है, आप दोनों में से किसी एक को निकाल दें. लेकिन सपोज एक पेज ऐसा है डेट माइट बी रेफर्ड इन दी 9th क्लॉक टिक, प्रीवियस 9th क्लॉक टिक में रेफर हुआ है, और उसके अलावा एक और पेज है डेट माइट हैव बीन रेफर्ड एट 220 क्लॉक टिक अगो. तो जो 220 क्लॉक टिक पहले पेज था और जो 9 क्लॉक टिक पहले पेज था, वो दोनों एक ही कैटेगरी में हैं, दोनों का रिकॉर्ड आपके पास बराबर है, दोनों ही आपके पास नहीं है. ओके, सो आपकी जो लिमिटेशन है वो 8 क्लॉक टिक्स तक महदूद है. सो दिस इज बेसिकली दी लिमिटेशन ऑफ नॉट फ्रीक्वेंटली यूज व्हेन इट इज इम्प्लीमेंटेड. ओके, बिफोर वी एनालाइज द एल्गोरिदम्स एंड देयर परफॉर्मेंस, एक और कॉन्सेप्ट है रिगार्डिंग दिस पेजेस विच इज कॉल्ड डिमांड पेजिंग. A concept says that instead of loading all the pages, we load a page on demand. यानी कि जब आप प्रोग्राम को स्टार्ट करें, कोई पेज ना दें. आप पहला जो प्रोग्राम काउंटर की जो इंस्ट्रक्शन है, प्रोग्राम काउंटर की तो वैल्यू है आपके पास, तो जैसे ही प्रोग्राम काउंटर इंस्ट्रक्शन को लोड करने की बात करेगा, वो कहेगा जी इंस्ट्रक्शन नंबर 14,720 लोड करो, फेच करो सीपीयू में. 14,720 इंस्ट्रक्शन अवेलेबल ही नहीं है क्योंकि नो पेज इज अवेलेबल. तो जनाब क्या होगा, पेज फॉल्ट अकर होगा और पहला पेज लोड हो जाएगा. सो आप उसके बाद सेकेंड पेज लोड करेंगे, फिर फिफ्थ पेज रेफर होता है वो लोड करेंगे, तो ये थोड़ी देर के बाद आपके कुछ पेजेस जो हैं वो आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे और प्रोग्राम स्टेबल हो जाएगा. द एडवांटेज ऑफ दिस टाइप ऑफ एल्गोरिदम इज दैट कि दिस इज लेस आईओ नीडेड. यानी कि आप पहले बहुत सारे पेजेस लोड कर दें, अगर वो रिक्वायर्ड ही नहीं है तो आपकी अननेसेसरी आयो जो आपने की है वो वेस्ट हो जाती है. लेस मेमोरी नीडेड, आप पेज यू ब्रिंग द पेज इनटू द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर ऑन डिमांड, सो ऑब्वियसली यू विल ब्रिंग द पेज विच आर द लीस्ट नंबर ऑफ पेजेस एंड वट एवर द सिस्टम विल रिक्वायर, द प्रोग्राम विल रिक्वायर, यू विल ब्रिंग और द प्रोसेस विल रिक्वायर, यू विल ब्रिंग दैट पेज इनटू द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर. सो बेसिकली लेस मेमोरी नीडेड, फास्टर रिस्पॉन्स. अंडरस्टूड है कि दिस इज अ बेटर रिस्पॉन्स एज कम्पेयर टू द अदर वन, क्योंकि आपने 50% टाइम तो बचा लिया ना. वो जो पेजेस आपने पेज फ्रेम को पहले किसी एल्गोरिदम के तहत आपने सर्च करना है, उसको आपने इवेक्ट करना है, फिर आपने एक पेज लोड करना है, तो अभी तो 50% टाइम आपका बच गया. नो एल्गोरिदम. एल्गोरिदम क्या है, जो जो पेज आप डिमांड कर रहे हैं स्टार्ट ब्रिंगिंग दोज पेजेस इन टू द मेमोरी ऑफ द कंप्यूटर. That is faster. So you can accommodate more users. So suppose you want to increase the degree of multi-programming, you want to accommodate more number of processes, more number of users. So aap kya kar sakte hain ki ek se zyada processes ko you can bring them into the memory of the computer, because you are not providing certain number of pages to each process. You are providing only the limited pages, so you can accommodate more users, mean you can increase the degree of the multi-programming. So basically when a page is needed, you refer to it. Basically once you refer to it, and if it is an invalid reference, then it is aborted. Kabhi aapka reference theek nahi hai, the page is not a part of that particular process. And if the page is not in the memory, then you bring that page. First ki aapne first page aap memory mein aaye hain, keep on referring that page, you will not require the second page unless until you refer the second page. And if you refer the second page and that is not into the memory of the computer, then you will bring that page into the memory of the computer. This is also called as a lazy swapper, means never swap a page into the memory unless page will be needed. ठीक है, वो जब तक पेज की डिमांड ना करे तब तक स्वैपर जो है वो पेज को लोड नहीं करता. द स्वैपर दैट डील्स विद द पेजेस इज अ पेजर, या आपको इसको पेज डेमन भी कह सकते हैं, क्योंकि आपकी बुक में शायद इसका नाम दिया हुआ है पेज डेमन, और इसको पेजर भी कहते हैं कुछ ऑथर्स जो हैं, कॉमन भी पेजर भी कहलाता है और पेज डेमन भी कहलाता है. ओके, नेक्स्ट एल्गोरिदम इज अ वर्किंग सेट मॉडल. इट्स अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एल्गोरिदम
एंड वी विल सी के हाउ दिस मॉडल वर्क्स। आई होप कि आपको LRU और नॉट फ्रिक्वेंटली यूज जो है वो समझ में आ गया। अब उसी को जेन में रखने के बाद हम उसकी इंप्रूवमेंट की तरफ जाते हैं। वी से डेट द डिमांड पेजिंग ब्रिंग अ प्रोसेस इन टू द मेमरी बाय ट्राइंग टू एग्जीक्यूट फर्स्ट इंस्ट्रक्शन एंड गेटिंग पेज फॉल्ट। कंटिन्यू दिस प्रोसेस अंटिल ऑल पेजेस डेट द प्रोसेस नीड्स टू रन आर इन द मेमरी एंड द पेजेस डेट अ प्रोसेस नीड टू रन एट वन पर्टिकुलर टाइम। जरूरी नहीं है कि ये कॉन्स्टेंट ही रहे, किसी एक पर्टिकुलर वक्त में जो प्रोसेस को सेट ऑफ पेजेस चाहिए होते हैं उसको हम कहते हैं वर्किंग सेट ऑफ दैट प्रोसेस एट दैट पर्टिकुलर टाइम। वर्किंग सेट जो है इज लिंक्ड अप विद टाइम। एक टाइम पर वर्किंग सेट एक होगा, एक इंटरवल के अंदर वर्किंग सेट एक हो सकता है, दूसरे इंटरवल में वर्किंग सेट एक और हो सकता है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कि वर्किंग सेट के नॉट बी और देयर इज अ वेरी लिटिल चांस कि वही अगर 4 या 8 पेजेस हैं और वो स्टार्ट में भी आपको चाहिए थे और आखिरी प्रोग्राम की इंस्ट्रक्शन में भी वही 8 पेज चाहिए थे, तब तो आपके पूरा जो टाइम सेट है उस दौरान वर्किंग सेट चेंज ही नहीं हो रहा और वो पूरे का पूरा वर्किंग सेट है। लेकिन अगर कोई वर्किंग सेट है जिसने चेंज होना है तो फिर हम इसको कहते हैं कि वर्किंग सेट एट वन पर्टिकुलर टाइम, एट अ टाइम टी या टाउ। इसके ऊपर मैं अभी थोड़ी देर में फर्दर बात करूंगा। So what we do, we try to make sure that a working set is in the memory before letting the process run. This is called pre-paging. अभी मैंने आपको एक concept बताया demand paging कि उस वक्त तक कोई पेज ना दो प्रोसेस को जब तक वो डिमांड ना करे। ठीक हो गया। 100% इसके ऑपोजिट बात करें, 100% ऑपोजिट क्या हो सकती है कि भाई जितने पेजेस उसको चाहिए किसी पर्टिकुलर टाइम में वो पहले से दे दें। सो If we provide all the required pages in the beginning, then कौन से pages? The pages which are in the working set. Then this concept is called pre-paging. Demand paging के opposite क्या है? Pre-paging. Demand page कहता है give the page when it is required. Pre-page क्या कहता है? Give the page before it is required. ठीक है, यानी कि आपके पास अगर वर्किंग सेट है, अगर कोई आइडिया है, अगर पास कोई इंफॉर्मेशन है, पेजेस पहले दे दें ताकि आपकी जो पेज फॉल्ट की फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाए, वो रिड्यूस हो जाए। सो थ्रेशिंग अभी तीसरा कॉन्सेप्ट आया। मेमोरी इज टू स्मॉल टू कंटेन अ वर्किंग सेट सो पेज फॉल्ट ऑल ऑफ देम सॉरी पेज फॉल्ट ऑल द टाइम। ठीक, यानी कि अब आपके पेज फॉल्ट बड़ी तेजी से अकर हो रहा है और अगर पेज फॉल्ट की फ्रीक्वेंसी जो है नॉर्मल प्रोसेसिंग को अफेक्ट करना शुरू कर दे कि पेज फॉल्ट ज्यादा है प्रोग्रेस कम है, तो इसको आम फहम जबान में हम कहते हैं कि थ्रेशिंग हो रही है। विल टॉक अबाउट इट और मैं आपको इसमें ग्राफ भी दिखाऊंगा जहां पे हम थ्रेशिंग की एक एक्सट्रीम फॉर्म देखेंगे, तो फिर हमें समझ में आ जाएगा कि हम थ्रेशिंग क्या किसको रहे हैं। यानी कि एक ऐसा ओवरहेड जो कि हमारी प्रोग्रेस को सिग्निफिकेंटली हिंड्रेंस दे कर रहा है बाय ब्रिंगिंग मोर एंड मोर पेज फॉल्ट बाय इंक्रीजिंग द पेज फॉल्ट फ्रीक्वेंसी, उसको बहुत ज्यादा बढ़ा देता है, तो हम कहते हैं कि थ्रेशिंग शुरू हो गई है, प्रोग्रेस अफेक्ट हो गई है। अब सिर्फ ऑपरेटिंग सिस्टम का ज्यादा टाइम जो है वो पेज को स्वैप आउट और स्वैप इन करने में लग रहा है, प्रोग्रेस वाली साइड जो है ना वो स्लो डाउन हो गई है, तो इसको हम कहते हैं कॉन्सेप्ट को थ्रेशिंग। तो हमने डिमांड पेज की बात की यहां पर, प्री पेजिंग की बात की हमने यहां पर, वर्किंग सेट की बात की यहां पर और थ्रेशिंग की बात की। ये चार कॉन्सेप्ट जो है वो हमने इंट्रोड्यूस किए यहां पर। सो बिहेवियर ऑफ द वर्किंग सेट एज ए फंक्शन ऑफ के। अच्छा, ऐसा करते हैं कि इस ग्राफ को बाद में डिकोड करेंगे, पहले एक एग्जांपल कर लेते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। ठीक, विल कम बैक टू द प्रीवियस स्लाइड लेटर ऑन। पहले मैं आपको थोड़ी सी कुछ कॉन्सेप्ट और बता दूं रिगार्डिंग द वर्किंग सेट मॉडल सो दैट यू कुड हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग कि व्हाट डज द वर्किंग सेट मॉडल मींस और हम क्या बात कर रहे हैं, हम के इसके अंदर क्या है और इसके अंदर टाइम क्या है और ये वर्किंग सेट कहते किसे। सपोज अगर ये एक सीक्वेंस है, पेज रेफरेंस टेबल है, इसमें हम बता रहे हैं कि पेज आर रेफर्ड पेज नंबर 2 देन 6 1 5 7 7 7 5 1 6 2 3 और ये वो सीक्वेंस है जिस सीक्वेंस के अंदर प्रोसेस जो है वो पेजेस को
डिमांड कर रहा है या रिक्वायर कर रहा है या रेफर कर रहा है. पेज रेफरेंस टेबल से हम ये सीक्वेंस निकालते हैं. सपोज हम एक टाइम इंटरवल देखते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम दिस पॉइंट एंडिंग टू दिस पॉइंट, दिस इज कॉल्ड टाइम डेल्टा. इस टाइम में इस प्रोसेस ने जिन पेजेस को रेफर किया है, दोज पेजेस आर पेज नंबर 1, 2, 5, 6 एंड 7. पेज नंबर 1, पेज नंबर 2, पेज नंबर 5, पेज नंबर 6 एंड पेज नंबर 7. यहां तक देख रहे हैं आप, यहां से लेकर यहां तक आप अगर देखें तो ये वो पेजेस हैं 1, 2, 5, 6, 7. सो एट दिस टाइम T1, इस डेल्टा को अगर यहां से यहां वाले इंटरवल को हम T1 कहते हैं, तो वर्किंग सेट एट T1 इज 1, 2, 5, 6, 7. मेरा ख्याल है यहां पे आपको समझ आ जानी चाहिए बात. दो बातें कर रहे हैं हम, टाइम को एक इंस्टेंस, एक टिक या एक पर्टिकुलर पॉइंट नहीं कह रहे, ठीक है ना. डेल्टा टी की मैंने बात की है, स्टार्ट टाइम ये और एंड टाइम ये, इसकी जो दरमियान का टाइम है दिस इज कॉल्ड डेल्टा. ठीक हो गया. ये जो डेल्टा है, इस डेल्टा टी को हम T1 कहते हैं. हम कहते हैं कि वर्किंग सेट एट T1 जो है वो है जनाब 1, 2, 5, 6, 7, और इन दोनों को कंबाइन करके हम ये लिख सकते हैं यहां पर. ये 1, 2, 5, 6, 7 जो एक सेट है, दिस सेट इज कॉल्ड के नंबर ऑफ रेफर्ड पेजेस, और ये WST1 इज बेसिकली दिस इज अ टाइम डेल्टा टी, दिस इज अ वर्किंग सेट. सो WKT इज अ नंबर ऑफ पेजेस एट टाइम टी यूज बाय द के मोस्ट रिसेंट मेमोरी रेफरेंसेस. अगर ये बात आपको समझ में आ गई है तो यहां पे आप इसको खुद ब खुद डिकोड करवेंगे कि अगर अब हम अपना वर्किंग सेट जो ये तो इस रेफरेंस से था ना T1 के हवाले से, अगर हम T2 के हवाले से देखें और सपोज हमने ये डिफाइन किया हुआ है वर्किंग सेट एट वन पर्टिकुलर टाइम इंटरवल, इंटरवल कुछ भी हो सकता है आप डिपेंडिंग ऑफ इट्स इंप्लीमेंटेशन, आप कह सकते हैं इंटरवल कुड बी 50 मिली सेकेंड, 100 मिली सेकेंड्स और 500 माइक्रो सेकेंड्स, डिपेंडिंग अपॉन के हाउ यू हैव इंप्लीमेंटेड दैट. सो हम इस पर्टिकुलर टाइम में हमें क्या निकालना है, डेल्टा टी निकालना है. और जनाब इस ये डेल्टा टी हमारा आ गया, ये इसको हम कहते हैं T2. अब इस T2 में जो वर्किंग सेट है, जो पेजेस रेफर हुए हैं 3, 4, 4, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 4, सो देर आर ओनली 2 पेजेस विच हैव बीन रेफर्ड एट टाइम T2. इसमें और इस वर्किंग सेट में है ये दोनों वर्किंग सेट ऑफ द सेम प्रोसेस, एक ही प्रोसेस है, ठीक है, प्रोसेस वही है. लेकिन एट डेटा T1 उसका वर्किंग सेट जो था 1, 2, 5, 6, 7 था, और एक और इंस्टेंस था डेटा T2, उसमें उसका वर्किंग सेट 3 एंड 4 था. और अगर मैं आपसे कहूं कि यहां से लेकर यहां तक आप इसका वर्किंग सेट लें तो क्या होगा, ये 1, 2, 3, 4, 6, ठीक है ना. इसी तरह आप आगे भी कंप्यूट कर सकते हैं किसी भी टाइम पर. तो आई होप के नाउ यू हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द डेल्टा टी, द टाइम एंड द वर्किंग सेट. अब हम चलते हैं पीछे, जो मैं आपको ग्राफ दिखाना चाह रहा था, इस ग्राफ को देखें. दिस इज द वर्किंग सेट एट इंटरवल टी, वट एवर यू हैव डिफाइंड. स्टार्ट में वर्किंग सेट इज 0, नो पेज इज देयर, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये ग्रो कर रहा है. ये आप एज यू आर मूविंग टूवर्ड्स दिस, आपके का जो सेट है, एक स्टेज आती है कि आप देखें के जो है कॉन्स्टेंट के करीब होना शुरू हो जाता है, फिर ये आगे नहीं बढ़ता, ये तकरीबन एक आध पेज और मांगेगा इसके अंदर. इसका जो साइज है वो स्टेबल होना शुरू हो जाता है इसके अंदर जाकर, ठीक है, व्हेन यू आर मूविंग फ्रॉम दिस डायरेक्शन टू दिस डायरेक्शन. तो दिस इज द के इज द नंबर ऑफ पेजेस एट टाइम टी यूज्ड बाय के मोस्ट रिसेंट मेमोरी रेफरेंसेस. मोस्ट रिसेंट मेमोरी रेफरेंसेस, गो बैक टू द नेक्स्ट पेज, ये मोस्ट रिसेंट मेमोरी रेफरेंस ड्यूरिंग दिस डेटा टाइम. आई होप समझ में आ गया होगा आपको ये, ठीक. अच्छा जी, हाउ टू इम्प्लीमेंट. अब हमने डिफाइन कर दिया वर्किंग सेट भी हमें पता चल गया, हमें यह भी पता चल गया कि जनाब जो टाइम होता है वो एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल है जिसमें आपका प्रोसेस सर्टन नंबर ऑफ पेजेस को रेफर करता है. जिन पेजेस को रेफर करता है उसको हम वर्किंग सेट कहते हैं, ठीक हो गया. अब व्हेन अ पेज फॉल्ड अकर, वी कैन एविक्ट अ पेज नॉट इन द वर्किंग सेट. आसान सी बात है. If there is a such page,
ठीक, यानी कि अगर कोई ऐसा पेज है ऑलरेडी जो उस वर्किंग सेट में रेफर नहीं हुआ, ठीक, जैसे हमारी एग्जांपल में मैंने देखा था 7 रेफर नहीं हुआ था सेकंड टाइम पे, और बड़े पेज थे रेफर नहीं हुए थे, तो ट्राई टू फाइंड आउट अ पेज विच वाज नॉट रेफर्ड इन द वर्किंग सेट लास्ट इंस्टेंस के अंदर, तो उस पेज को अवेक्ट कर दे. सो नीड टू पिक के, हमने के जो है ना उसको पिक करना, और के क्या है, के इज अ सेट. ये कौन सा सेट है, ये पेजेस का सेट है जो डेल्टा टी के अंदर उस टाइम इंटरवल में रेफर हुए हैं. सारी चीजें समझ में आई होप क्या आ रही हैं आपको. सो वी कुड कीप ट्रैक ऑफ पेजेस इन द मेमोरी एट एवरी मेमोरी रेफरेंस. अब हमने कोई एक ऐसा मैकेनिज्म बनाना है जिसमें कि हम अपने उन पेजेस का ट्रैक रख सकें, वर्किंग सेट का ट्रैक रख सकें. इट्स अ बिट ट्रिकी, लेकिन देखते हैं कैसे होगा. ईच के रेफरेंसेस रिजल्ट इन अ वर्किंग सेट, मतलब आपने देखा कि जो भी पेज रेफर हो जाएगा उस इंटरवल में वो उस वर्किंग सेट का पार्ट बन जाएगा. सो व्हाट वी कैन डू, वी कैन शिफ्ट रजिस्टर इंप्लीमेंटेशन, इंसर्ट पेज नंबर एट ईच रेफरेंस. वो जो हमने बिट इंसर्ट की थी ना, हम कह रहे हैं कि एक रजिस्टर बनाए जिसमें शिफ्ट राइट करें और पेज नंबर लेफ्ट के ऊपर इंसर्ट कर दें. बट दिस इज वेरी एक्सपेंसिव. क्यों, वो एक बिट हमसे कंट्रोल नहीं हो पा रही थी, उसके भी हमें बड़ा खर्चा करना पड़ रहा था उस पे, डेट वॉज एक्सपेंसिव. यहाँ तो पेज नंबर है. अब हमें ये नहीं पता कि आपके जो वर्किंग सेट है उसके भी आपको 2 बिट्स चाहिए तो आप 3 पेजेस रख सकेंगे, 3 बिट्स चाहिए तो आप 8 पेजेस रख सकेंगे, और 4 बिट्स होंगे तो 16 पेजेस होंगे. तो अगर फ़र्ज़ किया कि हमारा अज्यूम करते हैं कि वर्किंग सेट के अंदर एक वक्त में 16 पेजेस हो सकते हैं, तो हमें 4 बिट का निबल्स जो है वो मेनटेन करना पड़ेगा फॉर ईच पेज. हम वो नंबर डालते जाएंगे काउंटर के अंदर, और फिर किसी पर्टिकुलर टाइम में उस टाइम इंटरवल के अंदर चॉप कर देंगे, जो लीस्ट सिग्निफिकेंट है उसको ड्रॉप कर देंगे. बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि इस प्रोग्राम के अंदर इस स्टेज के ऊपर हमने इसको काट दिया था, यहाँ से पीछे जो भी सीक्वेंस था उसको हम भूल गए थे, या इस जगह पर हमने सारे सीक्वेंस को भुला दिया था, ये सारे सीक्वेंस को हमने काट दिया था, और जनाब हम शिफ्ट राइट करके अब सिर्फ ये रिकॉर्ड रखते चले जाएंगे यहाँ पर, ठीक है ना. वी आर मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट अज्यूम, क्योंकि हमारा रेफरेंस लेफ्ट से राइट आ रहा है. तो हम यही बात यहाँ पर भी कर रहे हैं कि हम ये कर सकते हैं, लेकिन दैट इज वेरी एक्सपेंसिव. ओके, सो हाउ शुड वी कीप ट्रैक ऑफ दिस वर्किंग सेट. उसके हम कहते हैं यूज वर्चुअल टाइम इंस्टेड ऑफ नंबर ऑफ रेफरेंसेस. अब इसी एल्गोरिदम को हम इंटेलिजेंटली सोचा इसको कैसे हैंडल किया जा सकता. हम कहते हैं कि यूज वर्चुअल टाइम इंस्टेड ऑफ नंबर ऑफ रेफरेंसेस ऑफ के. के रेफरेंस की बजाय वो कहता है कि आप डेल्टा टी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करें आप, ठीक है ना. उस डेल्टा टी के अंदर अगर कोई पेज रेफर होता है तो उससे वर्किंग सेट डिटरमिन करेंगे. बड़ा इंटरेस्टिंग एल्गोरिथम है, लेट्स सी कैसे. कीप ट्रैक ऑफ के लास्ट पेजेस रेफरेंस ड्यूरिंग ए पीरियड ऑफ एग्जीक्यूशन सीपीयू टाइम. एक टाइम इंटरवल डिसाइड कर लीजिए और इस टाइम पीरियड को, ये वही टाइम है स्टूडेंट्स, डेल्टा डेल्टा टाइम. वो कहता है कि कीप ट्रैक ऑफ के लास्ट पेजेस रेफरेंस ड्यूरिंग ए पीरियड ऑफ टी ऑफ एग्जीक्यूशन ऑफ सीपीयू टाइम. बात समझ में आ गई. अब टी पे कॉन्सेंट्रेट करना है. वर्चुअल टाइम फॉर द प्रोसेस इज द अमाउंट ऑफ द सीपीयू टाइम यूज सिंस इट इज स्टार्टेड. कहता है कि वो जो एब्सोल्यूट टाइम है वो तो अवेलेबल नहीं है, तो टाइम कहां से जाए. तो हम ये कहते हैं कि वर्चुअल टाइम यूज करें. वर्चुअल टाइम क्या है, वर्चुअल टाइम ऑफ ए प्रोसेस क्या होता है, इज द अमाउंट ऑफ द सीपीयू टाइम यूज सिंस इट इज स्टार्टेड. ये तो आपके पास कोटे में है ना कि एलैप्स टाइम कितना है, तो वही टाइम आप जो सीपीयू आपका एलोकेट होता है, एक टाइम क्वांटम एलोकेट होता है, यू मेंटेन दैट टाइम क्वांटम. तो कहता है उस टाइम क्वांटम को आप यूज कीजिए एज ए वर्चुअल टाइम, ठीक. एंड मेयर हाउ मच वर्क अ प्रोसेस हैज डन, ये वो मेयरमेंट है कि इस टाइम क्वांटम में आपने कितना काम किया, ठीक. अब इसकी इंप्लीमेंटेशन कैसे की. आई होप कि ये बात समझ में आ गई कि हमने एक टाइम पीरियड है, उस टाइम पीरियड की बेस पे हमने वर्किंग सेट को डिटरमिन करना है. कैसे डिटरमिन करना है, कि वो तमाम पेजेस जो इस टाइम पीरियड के अंदर रेफर हुए हैं उनकी आरबिट 1 होगी. जब उनकी आरबिट 1 होगी तो भूल जाए उनका नंबर क्या, हमने तो आरबिट देखनी है कि उस टाइम इंटरवल में वो तमाम पेज जिनकी आरबिट 1 है वो हमारे वर्किंग सेट का हिस्सा है,
ठीक, पेज नंबर को भूल जाए, पेज नंबर नहीं चाहिए हमें। हमने कहा कि एक टाइम इंटरवल है, इस टाइम इंटरवल में जो जो पेज रेफर होगा उसकी आरबिट वन होगी, और वो एक इनडायरेक्ट वे है किसी वर्किंग सेट को के को डिटरमिन करने का। आगे चाहिए ओके, चेक ऑन ईच क्लॉक टिक। अब मैंने आपको क्लॉक टिक भी आपको समझा दिया है, दिस इज एन इंटरप्ट, जो कि एक टाइम पीरियड के बाद एक इंटरप्ट अकर होता है, और ऐसी सूरत में फर्ज किया कि इस एग्जांपल में करंट वर्चुअल टाइम इज 2204, क्लॉक इंटरप्ट अकर हुआ उस वक्त टाइम था 2204, और ये आपका दिस इज अ डेटा स्ट्रक्चर दैट मेंटेन द इंफॉर्मेशन यूज बाय दिस वर्किंग सेट पेज एडजस्टमेंट। देखते हैं इसमें क्या इंफॉर्मेशन है। इंफॉर्मेशन अबाउट वन पेज, ये वो इंफॉर्मेशन है फॉर एग्जांपल जो हम इस एल्गो में यूज नहीं कर रहे, बट वी नीड दैट इंफॉर्मेशन। फॉर एग्जांपल हम प्रोटेक्शन बिट्स की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल हम उस पर्टिकुलर प्रोसेस रिलेटेड कोई और इंफॉर्मेशन हम जो हमने यहाँ पर रखनी है, पेज फ्रेम नंबर हो गया, जैसे हमें यहाँ पे पेज फ्रेम नंबर में इंटरेस्टेड नहीं है, हम प्रोटेक्शन बिट्स में इंटरेस्टेड नहीं है, हम सिर्फ इंटरेस्टेड हैं टाइम में। और ये ओके, दिस बिट इज वन मीन्स द पेज हैज बीन रेफर्ड। जब क्लॉक टिक अकर हुई तो इस क्लॉक टिक के अंदर ये पेज रेफर हुआ था, इसकी आरबिट वन है। जब ये क्लॉक टिक अकर हुई तो ये भी पेज रेफर हुआ, ये पेज रेफर हुआ, ये नहीं हुआ, एक ये पेज रेफर नहीं हुआ और एक ये पेज रेफर नहीं हुआ, ठीक। सो द पेज रेफरेंस ड्यूरिंग क्लॉक टिक इज वन, द पेज नॉट रेफर ड्यूरिंग क्लॉक टिक इज जीरो। समझ में आया, हमने वो वाली बात इन दो के साथ कंपेयर करके इसमें बुक में एक्सप्लेन की है कि यहां पर यह पेज रेफर हुआ है किस वक्त, जब ये वाला क्लॉक टिक अकर हुआ था। समझ में आई बात, जब ये वाला क्लॉक टिक अकर हुआ था तो दिस पेज वॉज रेफर्ड, इसकी वैल्यू इज इक्वल टू वन, और ये वो पेज है दैट हैज नॉट बीन रेफर्ड इस क्लॉक टिक के अंदर। नाउ पेज फॉल्ट अकर हो गया, we have to take a decision कि अब इनमें से वो कौन सा पेज है जो वर्किंग सेट का पार्ट नहीं है। हम क्या करेंगे, सारे पेजेस को स्कैन करना शुरू करेंगे, ठीक है, स्कैन ऑल द पेजेस एंड एग्जामिन आर्बिट। हमने दो चीजों पे डिसीजन लेना है, आर्बिट पे और इंटरवल पे। इंटरवल पे मैं अभी बताता हूं कैसे। इफ आर्बिट इज इक्वल टू वन, पेज हैज बीन रेफर्ड, सेट टाइम ऑफ द लास्ट यूज टू द करंट वर्चुअल टाइम, सो सेट टाइम ऑफ लास्ट यूज। अब वो कहता है कि अगर ये आर बिट जो है वो वन है तो द सेट टाइम ऑफ लास्ट यूज टू द करंट वर्चुअल टाइम, ठीक है, तो आपने जो लास्ट टाइम जो यूज हुआ था बेसिकली आप उसको कैलकुलेट कर रहे हैं डेल्टा टी, और ये डेल्टा टी है कि द टाइम इट लास्ट यूज, वो जो पिछले क्लॉक टिक में जिसमें ये रेफर हुआ था या जो इसके अंदर आपने डेटा टाइम ऑफ लास्ट यूज, ये रहा टाइम ऑफ लास्ट यूज है, और जनाब ये है वो टाइम जो कि करंट टाइम है। आप करंट टाइम में से ये टाइम माइनस कर देंगे तो टाइम ऑफ लास्ट यूज आ जाएगा आपका, कि ये जो इंटरवल है डेल्टा टी, वो जो टाउ है ना डेल्टा टी, वो कंप्यूट कर सकते हैं। वो यहां पे कह रहा है इफ आर इज इक्वल टू जीरो एंड एज इज ग्रेटर देन टी, यानी कि अगर r इज इक्वल टू जीरो है तो फिर आप डेल्टा t कंप्यूट करें, दिस टाइम माइनस 1213, एंड इफ दिस टाइम डेल्टा t इज ग्रेटर देन द टाइम ऑफ योर वर्किंग सेट, देन ये इसकी एज ज्यादा हो गई है, इसको रिमूव कर दीजिए। और अगर r बिट जीरो है और ये जो करंट टाइम है और लास्ट यूज टाइम है इज लेस देन डेल्टा t या tau, तो फिर आप इसको रिमेंबर द स्मॉलेस्ट टाइम नंबर, इसको आप अपने रिकॉर्ड में रखें स्कैनिंग के दौरान, और आपने इसमें से जो लेस है आपने उसको नहीं निकाला, आपने देखना वो है कि जो पेज जिसका एज ज्यादा हो गई आपने उसको रिमूव करना है। सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग एल्गोरिदम, सो वी कैन चेक ईच क्लॉक टिक, गेट रिड ऑफ पेज विद द स्मॉलेस्ट टाइम इफ ऑल ऑफ द पेजेस हैव आर इज इक्वल टू जीरो। वो जो उसका डिफरेंस आएगा ना, वो स्मॉलेस्ट टाइम जो मींस के ऑपोजिट है, क्योंकि अब हमने उसको कैलकुलेट कर लिया है, तो जो उसका एज जो डिफरेंस के हिसाब से आएगी दैट इज द पेज जो के आपके वर्किंग सेट में नहीं है। अब इसमें जो प्रॉब्लम है, जो वीकनेस है, वो वीकनेस क्या है कि नीड टू स्कैन एंटायर पेज टेबल एट ईच पेज फॉल्ट टू फाइंड अ विक्टिम। वही सारे पेजेस को आपने स्कैन करना है, और आपने देखा डेटा स्ट्रक्चर भी खासा ट्रिकी एंड कॉम्प्लिकेटेड है। सो हम क्या करते हैं, आपको याद होगा फर्स्ट इन फर्स्ट आउट वाले एल्गोरिदम को हमने एक सेकंड चांस दिया था, याद है, जिसमें हमने उसको क्लॉक
इम्प्लीमेंटेशन की थी फर्स्ट इन फर्स्ट आउट की. हम इसी को भी वही पीछे वाले कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं और हम इसको भी एक अपॉर्चुनिटी देते हैं यूज क्लॉक आइडिया विद वर्किंग सेट एल्गोरिथम. कैसे भाई? यहां पर वो जो अभी मैंने आपको दिखाया था ना, ये वाला डेटा स्ट्रक्चर, ये डेटा स्ट्रक्चर जो अभी हमने आपको दिखाया था, इस डेटा स्ट्रक्चर को कह रहे हैं कि भाई इसको राउंड के अंदर मेंटेन कर लीजिए. करंट वर्चुअल टाइम इज दिस वन और नाउ जो क्लॉक की जो ये दिस इज दी आपकी नीडल है क्लॉक का, हैंड है क्लॉक का, ठीक है. ये एक सिंगल हैंड है, हमें दूसरे हैंड की जरूरत नहीं है, लेकिन एक मॉडिफिकेशन है वो एडवांस लेवल की जिसमें हम दोनों हैंड्स को यूज करते हैं, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग हम कहते हैं कि चलिए हमारा ये इस पर्टिकुलर केस में ये करते हैं. सो ऑपरेशन ऑफ द वर्किंग सेट एल्गोरिदम अगर हम इसमें देखें ए और बी में, एग्जाम्पल ऑफ आर बिट व्हेन आर इज इक्वल टू वन, इसमें जिस हमने वहां पे किया था ना, अगर बिट आर इज इक्वल टू वन है तो उसको जीरो करके आप आगे एडवांस करके चले जाए. तो यहां पे भी हमने ये किया, आर बिट वॉज इक्वल टू वन, हमने इस आर बिट को जीरो किया और हम इसको आगे मूव कर गए, ठीक. और एक आध काम हम और भी करेंगे, वो मैं भी आपको आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा इसके बाद. इस एग्जाम्पल में क्या है, इफ द आर बिट वॉज ऑलरेडी इक्वल टू जीरो, इफ द आर बिट इज ऑलरेडी इक्वल टू जीरो, तो हम फिर क्या करेंगे कि जनाब हम उसको नए पेज को यहां पर भी आएंगे, इसको इवेक्ट कर देंगे, इस पेज को इवेक्ट कर देंगे और इसकी जगह हम नए पेज भी आएंगे और इसको क्लॉक को आगे मूव कर देंगे. लिहाजा ये क्लॉक जो है इसी डायरेक्शन में मूव करती जाएगी और अगर सारे के सारे पेज रेफर हुए इट विल कम बैक अगेन कहां, इस पेज की तरफ जहां पे ये था. अब क्योंकि इसकी आर्बिट हम खुद जीरो करके गए हैं तो लिहाजा द एल्गोरिदम शुड एंड मस्ट टर्मिनेट एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट और फिर मजबूरन इसी पेज को हमें निकालना पड़ेगा. एक इसमें और एडिशन है जो मैंने इस एग्जाम्पल के अंदर आपके इसमें इसलिए नहीं उसको डिस्कस किया कि अननेसेसरी कंफ्यूज ना करें, लेकिन आइडिया है दैट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इट टू यू. इस सारे एल्गो के ऊपर एक चीज और ऐड कर दें, जिस पेज को आपने एविक्ट करना है थोड़ी देर के लिए उसको रोक लें, एल्गो के अंदर उस पेज को रोक लें और मूव फॉरवर्ड. अगर तो कैसे मूव फॉरवर्ड, अगर तो उसका जो है पेज इज डर्टी, इफ द पेज इज डर्टी तो आप उसको स्केच्युअल कर दें कि वो डिस्क के ऊपर राइट कर दें, इनिशिएट कर दें प्रोसेस डिस्क राइट का, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप उस पेज के ऊपर आएंगे तो वो आपको क्लीन मिल जाए. क्लीन कैसे होगा, पेज अगर उसकी कॉपी डिस्क के ऊपर चली जाएगी तो मॉडिफाइड बिट जीरो कर देंगे कि भाई इसकी क्योंकि कॉपी डिस्क के ऊपर मौजूद है लिहाजा मॉडिफाइड बिट जीरो हो जाएगी. जब मॉडिफाइड बिट जीरो हो जाएगी तो जो डर्टी पेज है मॉडिफाइड पेज है अब अज्यूम किया जाएगा इट हैज नॉट बीन मॉडिफाइड. क्यों? क्योंकि विद रेफरेंस टू द मॉडिफिकेशन द कॉपी इज अवेलेबल ऑन टू द डिस्क. तो इस एल्गो के ऊपर एक और चीज ऐड करते हैं कि कहता है मूव करते चले जाए फॉरवर्ड और ट्राई टू फाइंड और स्केड्यूल करते जाए पेजेस को, लेकिन आप बहुत ज्यादा स्केचुलिंग भी नहीं कर सकते कि एक लिमिट है ना डिस्क आयो की भी, तो वो भी एक लिमिट लगा दें कि कितने पेजेस आप स्केड्यूल कर सकते हैं फॉर डिस्क आयो. तो कहता है कि इट्स अ ट्रेमेंडस इंप्रूवमेंट, ट्राई टू फाइंड आउट अ पेज विच इज क्लीन फॉर द टाइम बींग, क्लीन पेज की जगह पे नए पेज को इंसर्ट करते हैं, लेकिन साथ साथ आपने क्या किया कि डिस्क को काम पे लगा दिया और कहा कि ये 3-4 पेजेस हैं जो मैंने एनकाउंटर किए हैं ये डर्टी हो चुके हैं इनको क्लीन कर दो, मींस कि इनकी कॉपी डिस्क में सेव करके इसकी मॉडिफाइड बिट को जीरो कर दो, सो डैट कि जब नेक्स्ट टाइम आएगा वहां पर और अगर उसकी आर बिट जो है वो जीरो होगी और साथ में वो पेज भी क्लीन होगा तो आपके ये ज्यादा फास्ट हो जाएगी प्रोग्रेस जो है उसकी परफॉर्मेंस एल्गोरिदम की फास्ट हो जाएगी और आप उस पेज को अवेक्ट करना आपके लिए ज्यादा आसान होगा. सो डैट इज अ वेरी वेरी intelligent improvement in the algorithm. So, working set clock page replacement algorithm को अगर sum up करवे, if the hand comes all the way around to its starting point, sorry ये जो आप यहाँ पर है ना ये इसको समझेंगे ये गलती से लग गया, around to its starting point, there are two cases to consider. घूम के वापस अपनी जगह पे आ गई है तो दो पॉसिबिलिटी है, एक एटलीस्ट वन राइट हैज बीन शेड्यूल्ड, जितनी देर में वो घूम के आई है उसके ऑलरेडी शेड्यूल आप कर चुके हैं डिस्क के ऊपर, कॉपी बनाने के भी आप उसको दे चुके हैं. एंड हैंड्स कीप मूविंग लुकिंग फॉर अ क्लीन पेज, फाइंड इट बिकॉज अ राइट एवेंचुअली कंप्लीट्स, अ विच
फर्स्ट क्वीन पेज हैंड कम्स टू, वही बात जो मैंने अभी आपको बताई, ठीक। नो राइट हैव बीन शेड्यूल्ड, दूसरी बात यह है कि कोई राइट आपने शेड्यूल की ही नहीं है, तो ये दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, देयर इज अ फेयर चांस कि आपने कोई राइट शेड्यूल कर लिया। राइट शेड्यूल ना होने की एक वजह और भी हो सकती है कि यू डोंट फाइंड एनी डर्टी पेज और आपने उसको जनाब वो कंप्लीट कर लिया है। ये भी हो सकता है कि आपने प्रोसेस को शेड्यूल तो किया है, आपने उसको रिक्वेस्ट तो की है, लेकिन वो प्रोसेस जो है वो ब्लॉक स्टेज में चला गया, वो उस पेज को जो आपने एक इंडिपेंडेंट आपने रिक्वेस्ट की थी ऑपरेटिंग सिस्टम से कि डिस से इसको आप कॉपी करवा दे, यू हैव माइट हैव बीन क्रिएटेड अ सेपरेट प्रोसेस टू कैरी आउट दैट टास्क एंड दैट प्रोसेस माइट हैव बीन ब्लॉक्ड। सो इसका मतलब है कि नो राइट हैव बीन शेड्यूल्ड, सो दिस कुड बी दी पॉसिबिलिटीज। सो वी हैव सीन दैट इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग एल्गोरिदम दैट आई होप वी हैव I have been able to explain it to you how best it could be implemented. Okay, before I conclude this lecture, let's conclude all the algorithms that we have discussed as a page replacement algorithm. सबसे पहला algo जो हमारा ये हमने कहा कि best algo हो सकता है, that is optimal. ऑप्टिमल पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम, हम कहते हैं कि ऑप्टिमल पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम नॉट इम्प्लीमेंटेड, नॉट इम्प्लीमेंटेबल बट यूजफुल एज ए बेंचमार्क, हम उसको एक रेफरेंस के तौर पर तो यूज कर सकते हैं। बेंचमार्क क्या है? पेज फॉल्ट होए ना, देयर इज अ जीरो पेज फॉल्ट, या पेज फॉल्ट वो हो डिपेंडिंग अपॉन द एल्गोरिदम के डिमांड पेजिंग है तब तो पेज फॉल्ट होगा ना, जितने पेजेस आप लेकर आ रहे हैं। लेकिन अगर प्री पेजिंग है और अगर आप प्री पेजिंग करके दे रहे हैं तो यू प्रोवाइड द पेज टू द प्रोसेस बिफोर इट इज नीडेड, तो हमने कहा ये तो इम्प्लीमेंटेबल नहीं है। रीजन मैंने आपको बताया कि या तो सारे एनवायरमेंट को आप सिमुलेटर पे रन करें, सीक्वेंस नोट करें, उसको हार्ड कोड करके ऑपरेटिंग सिस्टम को प्रोवाइड कर दें। बट इफ यू चेंज द एनवायरमेंट, इफ यू चेंज द डेटा, अगर उसमें आपने डेटा चेंज कर दिया, टाइम चेंज कर दिया, अगर फर्ज के टाइम के कोई पैरामीटर्स हैं, डेटा के कोई पैरामीटर्स हैं, तो देन इट विल चेंज दैट। अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई एल्गो आपने एनवायरमेंट ऐसी है, नंबर ऑफ पेजेस जो है वो अगर आपने रिस्ट्रिक्ट किए हुए हैं या कोई और आपकी ऐसी रिस्ट्रिक्शन है, तो दैट विल वेरी द इम्प्लीमेंटेशन, सो यू विल नॉट बी एबल टू अचीव दैट, बट यू कैन कंसिडर दैट एज ए रेफरेंस पॉइंट। नंबर वन, Not recently used, ये भी एक था जिसको हमने स्टार्ट में डिस्कस किया था, और इसकी हमने least recently used, दोनों में डिफरेंस है, not recently used और कि वो यूज हो नहीं रहा, और एक हो रहा है कम यूज हो रहा है, that is least recently used. Very crude approximation of least recently used, जो बात मैं भी आपको बता रहा हूँ कि नहीं यूज हो रहा, और दूसरा क्या है, यूज हो रहा है लेकिन कम यूज हो रहा है। फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, और हमने कहा कि इट माइट थ्रो आउट अ वेरी इंपॉर्टेंट पेज, क्योंकि ये तो सिर्फ और सिर्फ एक स्ट्रेट फॉरवर्ड एक प्रोसीजर है, जो पहले आया वो पहले बाहर जाएगा, चाहे वो कितनी ही दफा क्यों ना रेफर हो रहा हो। तो हमने आपको बताया था कि एक स्टोर है, शॉपिंग मॉल है, वो उससे कहें जी सबसे पहली प्रोडक्ट जो बेचनी शुरू की थी डेट वॉज अ फ्लोर, आटा था, और आप कहते हैं कि जी अब हमने एक नई प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करनी है, तो जो सबसे फर्स्ट प्रोडक्ट हम बेचा करते थे उसको उसकी जगह से रिप्लेस कर दें। लेकिन दिन में जो 50% कस्टमर हैं दे डिमांड द फ्लोर, सो डिसीजन कुड बी रॉन्ग, तो यही प्रॉब्लम हमारे पेज रिप्लेसमेंट में है। सेकंड चांस, डेट वॉज अ बिग इम्प्रूवमेंट इन फर्स्ट आउट, जिसकी बेसिस पे हम देखते हैं कि अगर जिस पेज को आप अवेक्ट करने जा रहे हैं, इफ आर बेट ऑफ दैट पेज इज इक्वल टू 1, तो उसको हेड से निकाल के टेल में इंसर्ट कर दें, ताकि उसको पूरा हेड तक आने में एक और अपॉर्चुनिटी मिल जाए। इस दौरान में अगर वो रेफर होगा उसकी आर्बिट 1 हो जाएगी, और जब उसकी अवेक्ट होने की बारी आएगी तो आप दोबारा आर्बिट को 0 करके उसको फिर टेल पे भेजेंगे। तो अगर वो फ्लोर वाली एग्जाम्पल है तो वो कभी भी आउट नहीं होगा, क्योंकि डेट वी कीप ऑन रेफरिंग,
जब भी उसके एविक्शन की बारी आएगी, उसको एग्जिट होने की बारी आएगी, एट दैट टाइम उसकी ऑर्बिट वन होगी, आप जीरो करके उसको टेल में डाल देंगे दोबारा. सो दैट इज अ गुड इम्प्रूवमेंट, और उसको आप कर सकते हैं. वी कैन स्टिल वेरी एक्सपेंसिव टू इम्प्लीमेंट. क्लॉक हमने कहा डेट इज़ अ रियलिस्टिक इम्प्लीमेंटेशन, चाहे वो वर्किंग सेट क्लॉक हो या वो हमारे उसका क्लॉक का है सेकेंड चांस क्लॉक हो, वो डेट इज़ अ रियलिस्टिक अप्रोच. लीस्ट रिसेंट वी यूज वेन इम्प्लीमेंटेड थ्रू हार्डवेयर एन एक्सीडेंट बट डिफिकल्ट टू इम्प्लीमेंट एग्जैक्टली. अब अगर हार्डवेयर में आप अफोर्ड कर सकते हैं तो येस यू कैन इम्प्लीमेंट डैट विद सर्टन लिमिटेशन के एन बाई एन की मैट्रिक्स आपकी कितनी बड़ी मैट्रिक्स है जो आप अफोर्ड कर सकते हैं. नॉट फ्रिक्वेंटली यूज एज अ फेयरली क्रूड अप्रॉक्सीमेशन ऑफ लीस्ट रिसेंटली यूज वही है जो नॉट रिसेंटली यूज है, वो नॉट फ्रिक्वेंटली यूज भी वही चीज़ है. नॉट फ्रिक्वेंटली यूज में हमने क्या किया, मैंने आपको बताया कि वो रिसेंटली वाली चीज़ निकाल दी हमने. नॉट रिसेंटली यूज में हमने फ्रिक्वेंसी निकाल दी, और यहाँ पे हमने क्या किया, नॉट फ्रिक्वेंटली यूज के अंदर हमने काउंटर तो रखा लेकिन फ्रीक्वेंसी नहीं रखी. फिर हमने इसमें इम्प्रूवमेंट की एजिंग की, डैट इज एन एफिशिएंट एल्गोरिदम डैट अप्रॉक्सीमेट रिसेंट वी यूज. लेकिन हमने इसमें भी बात की कि हम एजिंग के लिए क्या कर सकते हैं, अगर वो सॉफ्टवेयर है या हार्डवेयर है जिसमें हम एजिंग को मेंटेन कर रहे हैं, 8 बिट से ज़्यादा का काउंटर रखेंगे इट विल बी वेरी एक्सपेंसिव. क्यों? बिकॉज ये जो काउंटर है ये आपको हर पेज के साथ रखना है. सो इट्स वर्केबल बट इट्स एक्सपेंसिव. वर्किंग सेट समहाउ एक्सपेंसिव बट इम्प्लीमेंटेबल, दैट गिव्स यू अ वेरी गुड रिजल्ट. अगर हम वर्किंग सेट को इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, और अगर हम वर्किंग सेट को क्लॉक वर्किंग सेट के साथ इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, तो देन इट्स अ गुड एफिशिएंट एल्गोरिदम, और हम इस एल्गोरिदम को अप्लाई कर सकते हैं अपने पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम के तौर पर. So we have talked about these algorithms and I have explained it to you in the beginning that we use these algorithms. You can use these algorithms in different places. मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि जो कैश है, आपने कैश में से भी जब डेटा निकालना होता है, कोई आप किसी पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन को रेफर करते हैं, तो यू हैव टू टेक द डिसीजन वेदर इट शुड बी cached or not, which information should be taken out of the cache and put it back onto the memory. तो वहां पे भी आपको डिसीजन इस किस्म के लेने पड़ते हैं. सो दीज आर अ वेरी गुड एल्गोरिदम जो कि आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं. सिमिलरली मैंने आपको बताया था इसकी एक एप्लीकेशन और है जो कि हमने सर्वर के क्लाइंट सर्वर एनवायरमेंट के अंदर मैंने आपको बताया था कि द पेजेस विच आर मोस्ट या रेफर्ड या वेरी फ्रीक्वेंटली रिक्वेस्टेड बाय द क्लाइंट्स, वो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, मेमरी में कैश अपने पास रखता है सो डेट इट कैन इम्प्रूव द परफॉर्मेंस. सो दीज नॉट नेसेसरी के एल्गोरिदम जो है वो इसी जगह यूज हो सकते हैं. आपको कोई सी भी एक एप्लीकेशन आ सकती है जहां पे आप इन कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई कर सकते हैं इन ऑर्डर टू इंप्रूव योर एल्गोरिदम और इन ऑर्डर टू इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ द सिस्टम. सो स्टूडेंट वी आर स्टिल वर्किंग ऑन द वर्चुअल मेमरी और द मेमरी मैनेजमेंट, एंड इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट लेक्चर आई विल बी टॉकिंग अबाउट द डिजाइन इश्यूज, द इम्प्लीमेंटेशन issues, and there is another topic that is called the segmentation that might be or that should be the last topic of this particular chapter. So I stop here, and once again dear students I advise you to please go through this lecture. अगर ये आपको एक दफ़ा में समझ में नहीं आता, इसे 2 दफ़ा 3 दफ़ा सुने, इसको समझने की कोशिश करें. और दिस पर्टिकुलर पार्ट ऑफ द लेक्चर जो है इज़ वेरी इंटरेस्टिंग कि अगर आप इसको न्यूमेरिकल्स के साथ ब्लेंड करें, अगर आप रेफरेंस बुक से नेट पर अगर आपको मिलते हैं कुछ एक्सपेरिमेंट्स, आई विल बी प्रोवाइडिंग यू फ्यू न्यूमेरिकल्स इन द असाइनमेंट्स ऑल्सो, और वो असाइनमेंट्स हैं आप उसको सॉल्व करेंगे, और उसको सॉल्व करने के बाद यू वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड. अगर तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आप न्यूमेरिकल्स को बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं. सो विद दिस रिक्वेस्ट कि प्लीज ट्राई टू सॉल्व द एग्जाम्पल्स अवेलेबल इन द रेफरेंस बुक एंड ऑन द नेट, और आई विल बी प्रोवाइडिंग यू एज एन एक्सरसाइज, गो थ्रू दैट विल हेल्प यू इन अंडरस्टैंडिंग ऑल दीज कॉन्सेप्ट.
ओके वी स्टॉप हेयर. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर में. टिल देन खुदा हाफिज. अल्लाह के बाद.